रात के 1 बजे राजू रेलवे ट्रैक के पास से गुजर रहा था। उसने पटरियों पर सफेद कपड़ों में एक लड़की और उसके पास एक छोटी बच्ची को बैठे देखा। डरते हुए उसने पूछा, अकेली क्यों बैठी हो? लड़की ने सिर उठाया। उसकी आंखें काली गहरी खाइयों जैसी थीं। छोटी बच्ची ने भी सिर उठाया और एक डरावनी मुस्कान दी। राजू कांप उठा और भागने लगा, लेकिन जैसे ही उसने पीछे मुड़कर देखा, लड़की हवा में तैरते हुए उसकी ओर बढ़ रही थी और बच्ची अब जोर से हंस रही थी। अगले दिन रेलवे ट्रैक पर राजू भी बैठा था।